देखिए, ये है मनी प्लांट का पौधा और इसमें आप देख रहे हैं पीले पत्ते हैं। ऐसे तो हरे हरे पत्ते रहते हैं, ये पीले पत्ते हो गए हैं। ये यहाँ पे आप देख रहे हैं थोड़ा सा सूख भी गए होंगे। ओके, हरे पीले पीले पत्ते होते हैं और सूख भी गए। मतलब ये कि वास्तु के हिसाब से हम बोलते हैं कि मनी प्लांट का पेड़ लगाने से पैसा आता है और पैसे की दुविधा जो तकलीफ़ है वो दूर हो जाती है। हो सकता है, मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं इतना बता सकता हूँ कि देखिए ये पेड़ को भी, ये जो मनी का पेड़ है उसको भी पीले पत्ते हो जाते हैं या सूख जाता है। तो और वो पेड़ हमारे, ये पेड़ जो है मनी प्लांट का, वो मनुष्य के मदद करता है। ऐसे कुदरत के काफ़ी कुदरत की चीज़ें हैं जो मनुष्य के काम में आती है। तो क्या हम कुदरत के काम नहीं आ सकते? और हमें कुदरत के काम आने के लिए वी हैव टू कनेक्ट टू द नेचर। थैंक यू।